मिलेंगे 2 बजे हम आ जाओ वो। हाँ भाई, हम आगे में थोड़ा देखिएगा। आप जेम्स को पूछ सकता है। हाँ बोला जेम्स क्या बात करता है? अरे ईश्वर बरी और एमएलए ने वो काम दो दिन ये ईश्वर अब एमएलए का कोई नहीं। अरे एमएलए को प्रभु ने बनाया ना। वो nggak yang आप yang कोई आदमी कर भी लोग वो तो नो ngam है उल्टा बेटा तक है वो हम तो नहीं सुनेंगे हाँ और बाकी एमएलए को भी मत बोलो हम बोला हर यूर्स द हाईएस्ट बॉडी डिवाइनिटी वो भी डिवाइनिटी ये उनका ऑर्गेनाइजेशन नहीं है डिवाइनिटी स्वर्गराज का ऑर्गेनाइजेशन है हम लोग स्वर्गराज का आदमी लोग हैं हम लोग स्वर्गों का आदमी तो लास्ट फाइनल मैन है आपका आप अथॉरिटी है आप सब एमएलए को बोलो अगर पब्लिक लोग 7 बजे को आएगा तो 6:30 एमएलए पहुंचना है लेकिन लगे तो उसका बाद प्रभु जो बोलता है जिसका कहानी सुनेगा तन दूंगा आज में चो आमा योग मत लेकिन आपका अथॉरिटी आप बोलना चाहिए बोलकर हम कल उसको मजाक किया था आप पूछ सकते हैं मजाक झूठ मूठ हमको नहीं बोल रहा है तो इसलिए अभी लास्ट आपको मैं ज़्यादा और समय नहीं लेगा थोड़ा सा यही है कि एमएलए का मैसेज को अच्छे से आपको पहुंचाना है हम बार बार बोलते हैं आपको हम नहीं बोल रहे हैं आपका माध्यम से पूरा अरुणाचल को हम मैसेज भेज रहे हैं जो मसीह लोग हैं उनको उसके लिए हम मैसेज भेज रहे हैं जो आपका माध्यम से आज सुन रहा है उन सारे लोगों को अरुणाचल में जितना भी है अरुणाचल सिर्फ नहीं जितना इंडिया में वर्ल्ड में सबको मसीह लोगों को मेरा यही एक मैसेज है ये दुनिया में सिस्टम प्रभु ने ही बनाया है ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ये भी प्रभु का ही बनाया क्योंकि हम लोग को चलना है तो सिस्टम एक तो चाहिए तो उस सिस्टम में प्रभु का तो बॉडी नहीं है उसका तो आत्मा है प्रभु हम लोग का द्वारा ही काम करेगा वचन में बोला है तुम्हारा शरीर मेरा मंदिर है बोला मेरा घर है बोला तो हमारा द्वारा ही काम करेगा शैतान का भी कोई बॉडी नहीं होता है शैतान की आत्मा ही है शैतान भी आपका तरफ से ही काम करेगा हम लोग का बॉडी को लेके ही काम करेगा तो अभी हमको जांचना है हमारा बॉडी का अंदर में हम किसको पाला हुआ है जो भी हम लोग बपतिस्म लेता है उस समय में प्रॉमिस किया आज से हम मर जाएगा मेरा शरीर में यीशु को जीने देगा हला वाला है यही तो बोलता है ना आज से हम मर गया मेरा शरीर में यीशु को जीने देगा बहुत जोर से बोलता है और 1 महीना तक तो बहुत अच्छा होता है सच में गुस्सा भी नहीं करता गाली देने से भी ईश्वर